नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुनील शुक्ला। मेरी इस यूट्यूब चैनल श्री साई होम्योपैथी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है एलर्जिक राइनाइटिस। एलर्जिक राइनाइटिस क्या होता है, इसके क्या साइन एंड सिम्टम है, इसकी क्या बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसी पे चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वीडियो पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो वीडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं होम्योपैथी रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और सबसे पहले आप देख सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं एलर्जिक राइनाइटिस। फ्रेंड्स, एलर्जिक राइनाइटिस, आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन। कहीं भी आइटिस लगा हो, जैसे पैंक्रियाटाइटिस, सिनुसाइटिस, राइनाइटिस, इसका मतलब वहां पे इन्फ्लेमेशन, सूजन, जलन, दर्द, ये होता है। तो फ्रेंड्स, एलर्जिक राइनाइटिस होता क्या है? जो हमारी श्लेष्म झिल्ली है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है नाक और आंख में, उसमें सूजन आ जाना, जलन आना, डिस्चार्ज होना, ये है एलर्जिक राइनाइटिस। इसमें जो सिम्टम मिलेंगे वो आपको क्या मिलेगा, कैसे आप जानेंगे एलर्जिक राइनाइटिस है किसी को? नाक से पानी आना, जलन होना, दर्द होना, आंखों से पानी आना, जलन होना, दर्द होना, छींके बहुत ज्यादा आना, खांसी आनी, ये होती है एलर्जिक राइनाइटिस। ये कंटिन्यूअस चलता है, जैसे किसी चीज के संपर्क में आते हैं एलर्जन के, यानी कुछ चीज ऐसी होती है जिसकी वजह से आपको एलर्जी है। सर्दी से, गर्मी से, पॉलन से, डस्ट से, स्मोक से, किसी भी चीज से, तो उसके संपर्क में आने पे जैसे ही आपको छींक आने लगे, नाक से पानी आने लगे, आंखों से पानी आने लगे, खांसी आने लगे, जलन, दर्द होने लगे, दैट मीन्स आपको एलर्जिक राइनाइटिस है। अब एलर्जिक राइनाइटिस होता क्यों है, इसका क्या मैकेनिज्म है कि आपको किसी को भी एलर्जिक कंडीशन होती क्या है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, जब कोई चीज पहली बार हमारे बॉडी में आती है या हम किसी चीज के संपर्क में आते हैं, तो हमारे बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है, एंटीबॉडी है जो हमारे बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म, वो उसको पहचानते हैं। अगर हमारी बॉडी के लिए यूजफुल है तो उनको वो पहचानते हैं, अडॉप्ट करते हैं। कि जब भी कोई एलर्जन या कोई भी पार्टिकल जब बॉडी में आती है या उसके संपर्क में हम आते हैं, हमारी बॉडी उसको जो है तुरंत क्या करती है, अडॉप्ट करती है। उसके लिए एक एंटीबॉडी बनाती है जिसको मैं बोलता हूं IgE, इम्यूनोग्लोबुलिन E, एंटीबॉडी E। अब वो ब्लड सर्कुलेशन में वो रन करता रहता होल लाइफ, वो ब्लड सर्कुलेशन में चलता रहता कि अगर वो सेकेंड टाइम वो चीजें आती हैं तो उसका वो पहचान करता है, उसके लिए रिएक्शन शो करता है कि हमारे लिए यूजफुल है या नहीं है, इसको रखा जाए या भगाया जाए। अब किसी चीज के संपर्क में आप पहली बार आए, आपके बॉडी में एंटीबॉडी बन गई, अब वो चीज दौड़ रही है ब्लड में। जब दोबारा उस चीज के संपर्क में आप आते हैं, सपोज डस्ट है, पोलन ग्रेन है, कुछ भी, उसके संपर्क में अगर आप दोबारा आते हैं तो उसको वो पहचानता है, उसके लिए रिएक्शन शो करता है, जिसकी वजह से हिस्टामिन की मात्रा ज्यादा होने लगती है उस जगह पे, जिसकी वजह से वहां पे सूजन, जलन, दर्द, ये सब सिम्टम आती हैं। ये होता है हाइपर सेंसिटिविटी। ये होता है कि कुछ लोगों में आनुवांशिक भी होता है, जेनेटिक भी होता है, वो मदर फादर से पाते हैं। कुछ पॉलन ग्रेन के संपर्क में आने में, डस्ट के संपर्क में आने में, स्मोक के संपर्क में आने में रिएक्शन शो करते हैं। ठीक, तो ये इसका मैकेनिज्म है और मैंने साइन सिम्टम बता दिया। अब इसमें मेडिसिन कौन कौन सी लेनी है, जो होम्योपैथी की बेस्ट मेडिसिन है वो मैं बता रहा हूं। सबसे पहली जो मेडिसिन है, जो बहुत ही यूजफुल मेडिसिन है, एलियम सेपा। एलियम सेपा 30 की 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को लेनी है। अगर आपको जैसे इस ठंड के संपर्क में आते हैं, किसी एलर्जन के संपर्क में आते हैं, बहुत ज्यादा आपको छींक आने लगे, नाक से पानी आने लगे, बुखार हो जाए और नाक से जो पानी आएगा बहुत बर्निंग होगा, नाक के टिप से पानी गिरेगा, बर्निंग होगी, आंखों से भी पानी आएगा लेकिन ब्लैंड आएगा, आंखों का जो पानी आएगा वो लगेगा नहीं, बर्निंग नहीं होगी, नाक में बर्निंग ज्यादा होगी। दैट मीन्स वहां पे एलियम सेपा का यूज होगा। एलियम सेपा 30 की 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को। अब अगर आप किसी एलर्जन के संपर्क में आते हैं, एलर्जिक राइनाइटिस होती है, आंखों में जलन बहुत ज्यादा हो, जो आंख का पानी आए वो जलता हो बहुत ज्यादा, लेकिन नाक का पानी न जलता हो, नाक से जो पानी है उसको आप बर्दाश्त कर लेते हैं, आंखों का पानी नहीं बर्दाश्त कर पाते, स्मार्टिंग होती है, जलन होती है, तो वहां पे यूफ्रेसिया 30 की 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को देनी है। अब आपको ठंडी चीज खाते हैं, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक कुछ भी पीते हैं, आपको बहुत ज्यादा अगर जो है सर्दी जैसे लक्षण आते थे, आर्सेनिक एल्बम 30 के 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को लेनी है। उसके बाद
नेट्रम्योर वहां क्रोनिक कंडीशन में, ये काफी दिन अगर कंडीशन चल रही है, नेट्रम्योर में होती क्या, ठंड बहुत ज्यादा लगेगी, ठंड की वजह से आपको एलर्जिक राइनाइटिस हो जाएगी। और ऐसे बंदे को नमक बहुत ज्यादा पसंद होता है। अगर उनको कंसोल करते हैं, अगर आप फीवर की कंडीशन में है, छींक की कंडीशन में है, रनिंग नोज है, उनमें अगर आप उनको समझाते हैं, कंसोल करते हैं, तो उनको बर्दाश्त नहीं होगा, वो अकेले रहना चाहते हैं। वहां पर नेट्रम्योर इज द बेस्ट मेडिसिन। ठीक है, अब बात करते हैं सबाडिला। सबाडिला में क्या होता है फ्रेंड्स, स्पैज्मोटिक स्नीजिंग, फोर्सफुल स्नीजिंग होगी। जैसे एलर्जन के संपर्क में आएंगे, स्नीजिंग बहुत ज्यादा होगी और फोर्सफुल होगा, ताकत लगा के छींके आएंगे लगातार। तो आप सबाडिला 30 की 2 सुबह 2 दोपहर 2 शाम को देनी है आपको। ठीक, ये कुछ मेडिसिन है जो कि बहुत यूजफुल है एलर्जिक राइनाइटिस में, ये आपको देनी है। एलियम सेपा, नेट्रम्योर, आर्सेनिक एल्बम और ये फ्रेसिया एंड सबाडिला, ये एलर्जिक राइनाइटिस की अच्छी मेडिसिन। अब कुछ कॉमन एलर्जन के बारे में बताते हैं जो कि बहुत यूजफुल है, उसको आप नोट कर लें, डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिख दूंगा, उसको भी आप पढ़िएगा कि जो खास एलर्जी की वजह से आपको जो एलर्जी होती है किसी चीजों का, जिससे गेहूं की रोटी खाते हैं कुछ लोग, उनको एलर्जी हो जाती है, गेहूं की रोटी से एलर्जी है, वहां पे नेट्रम्योर एंड सोरानियम इज द बेस्ट मेडिसिन। उसके बाद कुछ लोगों को राइस से होती है, चावल से होती है एलर्जी। चावल की अगर आपको एलर्जी है तो आपको टिल्यूरियम लेना है, टिल्यूरियम इज द बेस्ट मेडिसिन। अगर आपको डस्ट पार्टिकल से एलर्जी है, डस्ट से, जब आपके घर में सफाई होती है वहां पे एलर्जी है, तो वहां पे क्या करेंगे आप, ब्लाटा एंड पोथोस क्यू इज द बेस्ट मेडिसिन। ब्लाटा एंड पोथोस इज द बेस्ट मेडिसिन। उसके बाद अगर आपको फ्लावर से है, फूलों से एलर्जी है, तो फूलों से एलर्जी है तो सैंगुनेरिया इज द बेस्ट मेडिसिन। सैंगुनेरिया। मीट से एलर्जी है आपको तो नेट्रम्योर। अंडे से एलर्जी है, फेरामेटालिकम। ठीक, फेरामेटालिकम लेना है वहां पे। और उसके बाद मॉस्किटो से एलर्जी है, मच्छर काटने के बाद, मच्छर तो सबको काटते हैं, थोड़ी सी खुजली करते हैं, लेकिन कुछ लोगों के चकत्ते पड़ जाते हैं, बहुत ज्यादा बर्निंग होती है, चकत्ते पड़ते। क्यूलेक्स। कुछ लोगों के घर में पालतू जानवर होते हैं, बिल्ली कुत्ते, उससे अगर एलर्जी है उनको, उनके संपर्क में जाते हैं, छींके आने लगती है, तो वहां पे क्या लेंगे, फास्फोरस एंड ट्यूबरकुलिन इज द बेस्ट मेडिसिन। लोगों को प्याज से एलर्जी होती है, प्याज खाते हैं तो एलर्जी होती है उनको, छींके आती है, रनिंग नोज होता है, थूजा एंड नेट्रम्योर। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक बात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच। नमस्कार।